अभी रायगढ़ में साउंड चेक किया जा रहा था। दोस्तों अभी मैं हूँ रायगढ़ में, और रायगढ़ में आप लोग पीछे में जैसे कि देख सकते हो साउंड चेक किया जा रहा था। और कल या फिर आज रात तक के आप लोगों को फुल वीडियो देखने को मिल जाएगा। और साउंड चेक का वीडियो तो कल ही डालूंगा या फिर रात को भी डाल सकता हूँ। अभी रायगढ़ में हूँ, रायगढ़ में से लाइव। तो सिर्फ साउंड चेक लगभग हो चुका है, लाइट का टेस्टिंग बचा हुआ है, तो इसे नहीं करते हैं और हम लोग जाते हैं अब दूसरी जगह। सुनो ना,